फिलहाल ऐसे लगता है। अरे क्या क्या करूं मैं इसका। दोस्तों देखिए मेरा बाइक का अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकल। अस्पताल में आ गया है और अभी सर्विसिंग हो रहा है। हेलो दोस्तों, जय श्री राम। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बढ़िया होंगे। और आज चलते हैं दोस्तों अपने बाइक की सर्विसिंग कराने के लिए, क्योंकि इसकी तबीयत खराब है। डॉक्टर क्या बोला तूने? क्योंकि इसकी तबीयत खराब है, डॉक्टर के पास लेके जाऊंगा, मरम्मत करेगा डॉक्टर इसको। क्या बात है सर, क्या बात है। कि मेरा बाइक का तबीयत खराब हो गया है, ज़्यादा चलते चलते थक गया है। अभी इसका तबीयत खराब है, इसको दवाई कराएंगे और चलते हैं। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं? कि मैं कहाँ आ चुका हूँ, माँ का स्थान। कोई बता सकता है इस समय कमेंट करके कि मैं इस समय कहाँ पर हूँ? अरे मैयो के माई है, सबका संसार के माई है, तरकुलही माई के स्थान पे आई बनी। ओ भैया देख लो, देखिए दोस्तों माँ का स्थान है। मैं आपको अच्छे से दिखा दे रहा हूँ एक बार। दोस्तों देख रहे हैं आज शुक्रवार है, कितना भीड़ है। आज बहुत ज़्यादा भीड़ लगी है माँ का स्थान पे, बहुत ज़्यादा भीड़ लगा है दोस्तों, देख सकते हैं आप। बहुत ज़्यादा भीड़ लगता है सोमवार, बुधवार, शुक्रवार, तो मत आना यहाँ पर, बहुत ज़्यादा भीड़ लगता है। अच्छे से अगर दर्शन करना है तो ये 3 दिन मत आना, नहीं तो बहुत ज़्यादा भीड़ मिलेगी और आपको। और मंगलवार चाहे गुरुवार हो चाहे शनिवार को आएंगे तो हल्की फुल्की भीड़ लगी रहती है, नहीं तो और दिन बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है, ज़्यादा से ज़्यादा। और आपको दिखा दे कितना भीड़ है, मेरे को इसी रास्ते से जाना है। हम बता लिखे दीजिए, कट्टा पैसा ले लो ना। हल्का है ये बिल लगाएगा। देखिए तरकुलहा का मंदिर जो है, अब कौन कौन दोस्तों चाहता है यहाँ पर बलि न दिया जाए बकरे की? आप बताइए दोस्तों कमेंट करके कि बलि न दिया जाए, उसके जगह कुछ और दूसरी पूजा हो। यही सोच कौन कौन रखता है, कमेंट करके बताइए दोस्तों। देख रहे हैं दोस्तों कितना भीड़ है, मेरे को जाना पड़ रहा है, भीड़ बहुत ज़्यादा है, आज बहुत ज़्यादा है। मैं इस रास्ते से आ गया हूँ, बहुत ज़्यादा भीड़ है। माता का दर्शन भी कर लूँ ऐसा मतलब सोचता, लेकिन अब दर्शन का काम थोड़ा है बाइक का, इसके लिए कभी नेक्स्ट टाइम आएंगे, दर्शन करेंगे और सबकी मनोकामना पूरी होती है। दोस्तों आप भी आइए एक बार, अगर नहीं आए हैं तो एक बार और आइए। क्या बोला तूने? और दोस्तों अभी चल रहे हैं, अभी चल रहे हैं दोस्तों। मैं आ चुका हूँ अभी सेंटर पे, सर्विसिंग सेंटर पे। मेरा बाइक अंदर चला गया है और अभी वेट करना पड़ेगा बहुत ज़्यादा, और तब तक फिलहाल यही शोरूम में रहेंगे, कहीं नहीं जाएंगे, अभी शोरूम में रहेंगे। और देख सकते हैं शोरूम बड़ा है यहाँ पे, और चौरी चौरा हाईवे का व्यू जो है यहाँ पे है। और अंदर आपको अंदर ले चलते हैं।
ये भैया इलाज करेंगे अभी इसका, मरम्मत करेंगे जो खराब होगा। कौन है ये? दोस्तों देखिए सर्विसिंग हो गया, अभी इसका इलाज हो गया और बाइक बाहर आ चुकी है। अभी चल रहे हैं घर पे, चाबी भी हाथ में मिल गया है। अभी दोस्तों चल रहे हैं और अभी देखते हैं फिर सरकुलहा के रास्ते से फिर जाएंगे रिटर्न और देखते हैं अभी इस समय क्या हाल है। इधर से आए तो बहुत भीड़ था, अभी शाम टाइम हो रहा है तो देखते हैं क्या हाल है अभी माता रानी का दरबार पे। चलते हैं दोस्तों, अभी चलते हैं। तो देखिए मैं कहाँ आ चुका हूँ इस समय और यहाँ का तो फेमस पकौड़ा है माता साहब का दरबार पे और पकौड़ा फेमस है। पकौड़े खाए अभी पकौड़े खाए। तो पकौड़ा बहुत लाजवाब है। आप भी आइए आपका पकौड़ा खाने के लिए, बहुत लाजवाब है दोस्तों। दोस्तों यहाँ मेला लगता है और शाम टाइम थोड़ा कम हो जाता है, घर करने के लिए भी तो ज़्यादा चाहे आते हैं और भी कम हो जाता है। मेला देखने अच्छा लगता है। भैया इतना मस्त मस्त म्यूजियम है उसको देखिए। यहाँ पे फिलहाल बहुत कुछ मिलता है, फिलहाल हर चीज़ सामान मिल जाता है, जो आपको नहीं मिलेगा वो भी मिल जाएगा। तो वैसे आपका गाड़ी देखिए यहाँ पे खड़ा किया हूँ अभी। और दोस्तों ऐसे ही चीज़ों अगर चाहिए आपको इससे मजेदार चीज़ें चाहिए अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए एक बार भैया और उनको सपोर्ट करिए दोस्तों और लाइक और करिए शेयर कर दीजिए। लाइक का घंटी नहीं होता है उसको दबा दीजिएगा, घंटा नोटिफिकेशन के द्वारा आपको बात पहुँच जाएगा। और अपना ख्याल रखिए।